हेलो मंत्रा। हेलो। ये अभी आज क्या कर रहे हो आप? आज मैंने कल बच के लिए सब कुछ किया था ना, हाउस और खाने का, इसलिए बच को पानी तो पीना का चाहिए ना, ओके इसलिए मैं पानी भर रहा हूँ। ओके, बर्ड्स के लिए। हाँ। ओके गुड। कैसे भरोगे आप पानी? क्या आप छोटी सी आपकी बकेट है? ओके। फिर बर्ड्स उधर इधर आएंगे, वो नेस्ट में, ये बर्ड हाउस में नेस्ट बनाएंगे, फिर खाना खाएंगे, फिर मंत्र के वाटर में, हाँ फिर वाटर में पानी पियेंगे, वाटर भरा है उसमें से। ओके चलो, अभी आप किधर लगाने वाले हो? दादा बोलेंगे उधर लगाने वाले हो ना? हाँ। ओके चलो दादा बता। चलो मंत्रा, अभी आपने ये पानी से भर दिया है। हाँ, ओके बच के अभी लिए भर दिया। बर्ड्स के लिए। ओके अभी आप किधर ये हैंग करने वाले हो? दादा। ओके दादा के साथ। दादा आप बताओ किधर रखने वाले हो आप लोग? ओके, एक इधर रखा, दूसरा किधर रखने वाले हो? ओके दूसरा इधर रखा है। ओके अभी मंत्रा बर्ड्स को बुलाओ। हाँ बस चलो, मैं तुम्हारे लिए पानी लेके आया हूँ मेरे गार्डन में। ओके आप आओ जल्दी पानी पीने। राइट अभी समर है। समर है अभी। आओ। आओ बर्ड्स, पानी पीने आओ। आप बर्ड्स से बहुत लव करते हो? हाँ, आई लव बर्ड्स। ओके अभी आप और क्या करने वाले हो? इधर सब वाटरिंग करने वाले हो प्लांटेशन में? ओके और ट्री को बाथिंग करा रहे हो? हाँ बर्ड्स। ओके चलो अभी उसका देखते हैं कि मंत्र और दादा कैसे ये ट्री को बाथिंग करवा रहे हैं, वॉश कर रहे हैं। राइट ओके चलो। अभी क्या कर रहे हो मंत्रा आप? अभी समझता हुआ इसलिए मैं बोल रही थोड़ी गर्मी लगती है, इसलिए मैं ट्री को वॉश कर रहा हूँ, उसको पानी पिलाता ट्री को भी गर्मी लगती है हूँ। तो उसको वॉश कर रहे हो और वाटरिंग कर रहे हो? हाँ। आपको ये वाटरिंग बहुत पसंद लगता है मुझे। अभी थोड़ा आगे जाओ, दूसरे ट्री को भी करो। मंत्रा को ये टास्क बहुत पसंद है। हाँ, बहुत पसंद है। ट्री में जाने दो मंत्र, बाहर नहीं, ट्री में जाना चाहिए बेटा। अभी इधर थोड़ा पिलाओ, नीचे नीचे पानी पिलाओ। अभी क्या कर रहे हो मंत्र? और छोटे छोटे ट्री होते हैं ना, इसके ऐसे ऐसे पानी पीना है। ओके पिला के दिखाओ मुझे। वाओ, आज का आपका टास्क तो बहुत अच्छा है। आज की एक्टिविटी आपको पसंद आई मंत्र? हाँ, बहुत पसंद। बहुत पसंद आई। ओके आज का था वो वाटरिंग और ये बर्ड्स को वाटर पिलाना। अभी और भी लॉकडाउन बढ़ गया है मंत्र। मोदी जी ने क्या बोला कि 3 मई तक लॉकडाउन है, तो आप अभी नेचर के साथ एंजॉय करो, वाटरिंग करो, बर्ड्स के लिए हाउस बनाओ, वो सब करो। वो सब करो। ओके अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।